अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आई एम बुशरा अली विद इजी इंग्लिश और आज हम सीखेंगे अल्फ़ाबेट लेटर जे। सो लेट्स स्टार्ट आवर वीडियो। 4 लाइनर पेज पर फर्स्ट 3 लाइन्स में हम फर्स्ट लाइन से स्टार्ट लेंगे, सेकेंड लाइन में से होते हुए थर्ड लाइन तक जाएंगे और फिर एक कर्व शेप देते हुए जे लिखेंगे। ऊपर हम फर्स्ट लाइन में एक स्ट्रेट लाइन के ऊपर लगाएंगे। तो ये हुआ हमारा कैपिटल लेटर जे। स्मॉल लेटर में देखें, फर्स्ट लाइन को हम छोड़ देंगे, सेकंड लाइन से हम स्टार्ट करेंगे, सेकंड लाइन से स्टार्ट करके थर्ड लाइन से होते हुए फोर्थ लाइन की तरफ बढ़ेंगे और फिर एक कर्व शेप दे देंगे। इसके साथ ही ऊपर हम एक छोटा सा पॉइंट भी बनाएंगे। तो ये हुआ हमारा स्मॉल लेटर में जे। साउंड करता है ज। जार, जर्सी, जेट, जॉगर्स। मज़ीद देखते हैं कि हम जे के साथ और कौन कौन से वर्ड्स बना सकते हैं। जॉब, जे हमारा जीम की आवाज देता है ज। ओ ब, जॉब। जग, ओ ग, जग। जॉय, जॉय। जॉ इन, जॉइन। सो फ्रेंड्स, आज हमने अल्फ़ाबेट लेटर जे लिखना सीखा। कैपिटल लेटर्स में हमने आज जे लिखना सीखा, स्मॉल लेटर्स में भी हमने जे लिखना सीखा और हमने जे की आवाज़ें सीखी। आप भी बार बार जे लिखने की और जे की साउंड प्रोड्यूस करने की प्रैक्टिस करें। ज। लाइक एंड शेयर आवर वीडियो एंड सब्सक्राइब आवर चैनल। अल्लाह हाफिज़।